फ्रेंड देखिए मेरे पास एक डीटीएच का कार्ड है जिसमें हमारा नो साउंड का प्रॉब्लम है। इसी प्रॉब्लम को मैं आपको रिपेयर करके दिखाऊंगा। सबसे पहले आपको दिखाना चाहूँगा जो हमारा टीवी सेट चल रहा है, ठीक है। तो इसी जगह पर मैं देखिए जो रिसीवर लगा हुआ इसी पर हमारा टीवी पर आवाज़ आ रहा, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो इसीलिए मैं इसको ये हमारा कार्ड है, इसको यहाँ ऊपर मैं लगा कर आपको दिखाऊँगा। चलिए मैं इसको लगा लेता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। तो इसी जगह पर देखिए मैंने टीवी को कर दिया है ऑन। ऑन करने के बाद हमारा जो है पिक्चर वगैरह सभी कुछ चलता है, लेकिन उसके बाद भी हमारा जो है नो साउंड का प्रॉब्लम बना हुआ है। नो साउंड का जो कि प्रॉब्लम है, देखिए जो कि हमारा कार्ड है यही वाला कार्ड है फ्रेंड्स। देखिए हमारे इसमें इसका जो इसमें यही वाला कार्ड है नो साउंड का प्रॉब्लम। तो देखिए हमारा जो जैक है, जैक वगैरह सभी कुछ एकदम परफेक्ट तरीके से लगा हुआ है, जो कि हमारे इसमें सिग्नल वगैरह कुछ भी दिक्कत नहीं है। ओनली हमारे इसमें जो भी दिक्कत है तो हमारा साउंड का प्रॉब्लम है। तो इसीलिए देखिए इसका आवाज़ जो है बहुत ही फुल है, फिर भी आवाज़ नहीं आ रहा। तो इसी प्रॉब्लम को रिपेयर कर दिखाऊंगा। सबसे पहले इसको मैं ओपन कर लेता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। तो इसी जगह पर देखिए मैंने उस जो रिसीवर को लगाया था उसको मैंने ओपन कर लिया है। और जो कि देखिए इसमें जो हमारा कार्ड है इसी में हमारा नो साउंड का जो कि प्रॉब्लम है, इसलिए हमने कार्ड को भी चेंज नहीं किया। वो तो हमारा LMB जो एंटीना का सॉकेट है थोड़ा तिरछा है, पहले भी आपको दिखा ही होगा। तो इसीलिए हम इस IC को रिप्लेस कर देंगे। और मैं बताना चाहूँगा जंपर मारने से हमारा प्रॉब्लम जो है ओके हो जाता है, बट हमारा वो सक्सेस नहीं होता। इसीलिए इस जैक को ओपन करता हूँ। तो प्रॉपरली हमने इस जैक को ओपन करके कार्ड को इस साइड रख लिया है। इसके बाद मैं इसका नंबर दिखा देता हूँ 5150 नंबर इसमें हमने पीछे लिखा हुआ है, इसके भी लिखा हुआ है, ठीक है। और इस जगह पर 2 और QC1 नंबर का स्टिकर भी लगा हुआ है, जिससे कि आपको दिक्कत ना हो, आपको ये ना लगे कि हमारा फेक वीडियो नहीं है। इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर पाएंगे इस IC को सिंपली चेंज करने के बाद। तो इसी IC को हम सिंपली चेंज करेंगे और इसमें और कुछ नहीं करना होगा। इस IC को चेंज करने के बाद ही प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हो जाएगा। और मैं बताना चाहूँगा जो हमारे यहाँ पर छोटे छोटे कैपेसिटर लगे हुए ये यहाँ पास, इन दोनों में से किसी भी एक पॉइंट से आप एक जंपर उठा के और जो यहाँ पास डंडी खींची, डंडी वाला पॉइंट है, इसको यहाँ से बीच से ब्रेक करके इसके ऊपर वाले पॉइंट पर जंपर मार देंगे और ऊपर वाले पर जो ऑडियो वाली लीड लगाएंगे तब भी हमारा साउंड का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। तो वो वाला जो मेथड है और सलूशन है वो हमारा लॉन्ग लाइफ सर्विस नहीं कर पाता। लेकिन जो हमारा IC चेंज करने के बाद जो हमारा प्रॉब्लम है 100% सॉल्व हो जाता है और लॉन्ग लाइफ सर्विस करता है। इस IC को ओपन करने के लिए मैं स्टैंड पर मोबाइल को सेट कर दूँगा। तो देखिए फ्रेंड मेरे पास जो है ये इसी कार्ड में हमको क्या करना होगा, इस IC को चेंज करने के लिए जो नो साउंड का अगर प्रॉब्लम रिपेयर करना है तो जो हमारी यहाँ पास एक 4558 IC लगी हुई रहती है, थोड़ा सा मैं इसको फोकस कर लेता हूँ। तो इसी IC को रिप्लेस करना होगा। तो इस IC को जिस प्रकार से इसका जो डॉट वाला चिन्ह है इस साइड है, तो इसके पिन नंबर यहाँ से काउंटिंग 1 2 3 4 यहाँ तक 4 होती है। इसके बाद 5वीं 6वीं 7वीं 8वें नंबर पिन पर हमारी 12 से 15 वोल्टेज इनपुट होती है, जो कि आपको ये सप्लाई चेक कर लेना है। अगर आपके पास मल्टीमीटर नहीं है तो आप IC को डायरेक्टली चेंज कर दीजिए, क्योंकि जो 99% जो फॉल्ट होता है वो कभी कभार ऐसा देखा जाता है कि सप्लाई नहीं आती और सप्लाई मिसिंग की वजह से भी साउंड का प्रॉब्लम बन जाता है। तो वैसे सप्लाई ज़्यादा मिसिंग नहीं होती, क्योंकि कोई कार्ड में ऐसा होता है, क्योंकि इसके हमने सप्लाई को चेक कर लिया है। तो चलिए अभी इसके सभी पिनों को क्या करना होगा, इसके सभी पिनों पर मेरे को थोड़ा सा पेस्ट अप्लाई कर देना होगा, जिससे कि हमको निकालने में दिक्कत का सामना ना करना पड़े। और मैं इसको आयरन के माध्यम से ही निकालूंगा। इसके सभी पिनों पर हमको सोल्डर लगा देना होगा, जो कि मैं इसके सभी पिनों पर सोल्डर लगा देता हूँ। तो देखिए, तो इसके सभी पिनों पर सोल्डर लगाने के बाद एक साइड से उठाने की कोशिश हम करेंगे धीरे धीरे करके, और आपको आराम से निकालने की कोशिश करना है जिस प्रकार से मैं कर रहा हूँ। तो ये देखिए थोड़ा सा ब्लर हो जाता है, क्या है कि तो ये देखिए, हाँ इसको अभी हम निकालने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। इस प्रकार से आपको करके निकालना होगा, बड़े ही आसानी के साथ निकल जाएगी। एक साइड से ऐसी हमारी उठ चुकी है, दूसरी साइड से मैं उठाने की कोशिश करता हूँ। तो इसी जगह से भी हम इस साइड से उठाने की कोशिश करेंगे। आराम से आपको सभी पिनों पर सोल्डर चढ़ा देना होगा। उसके बाद IC जो है बहुत ही आसान तरीके से रिमूव हो जाती है। तो ये देख सकते हैं कि हमारी ये भी IC ये रिमूव हो रही है। तो ये देखिए हमारी IC जो है निकल चुकी है। IC हमारी ये रही। इस IC को मैं थोड़ा सा क्लियर कर लूँगा। और ये रही हमारी IC, जो हमारी इसकी पुरानी IC निकल चुकी है।
थोड़ा पिन टूट चुकी है, फिर भी इससे कोई दिक्कत नहीं है। सभी पिनों को आपको सोल्डर कर देना होगा। इसके बाद इस इसके बाद जितनी भी इसकी प्रिंट है इसको अच्छे से क्लीन कर लूँगा। और इसके जो अगल बगल में लगी हुई रेजिस्टेंस आपको देखना होगा कि कहीं उड़ी नहीं। अगर उड़ जाएगा रेजिस्टेंस तो क्या होगा कि हमारा इसमें तो आईसी लगाने के बाद भी हमारा आईसी जो है काम नहीं कर पाएगा परफेक्ट तरीके से। तो यहाँ हम थोड़ा साफ़ सफाई कर लेंगे और इसके बाद मैं दूसरी आईसी निकाल कर दिखाता हूँ। दूसरी आईसी किसी पुराने कार्ड से ले लेना होगा, उसके बाद लगा देना होगा। चलिए मैं ले लेता हूँ। तो इसी जगह पर अभी मेरे पास एक दूसरी आईसी मैंने ले ली है, निकाल ली है पुराने कार्ड के माध्यम से। और इसका भी जो नंबर है सेम ही है, 4558 नंबर है, ठीक है। तो जो हमारे इसमें डॉट वाला चिन्ह है, तो डॉट वाले चिन्ह को आपको रखना होगा किस साइड, जिस साइड पहले पुरानी वाली आईसी में था। तो पुरानी वाली आईसी में ये ब्लर हो जाता है, तो पुरानी वाली आईसी में इस साइड था, इस साइड जिस साइड मैं कर रहा हूँ, तो इस साइड हमको सिंपल ऐसे करके लगा देना होगा। सभी पिनों को हम यहाँ पर सोल्डर कर देंगे, फिर आपको दिखाते हैं। तो इस जगह पर देखिए फ्रेंड, मैंने इस आईसी को इंस्टॉल कर लिया परफेक्ट तरीके से। थोड़ा सा आपको थिनर के माध्यम से भी साफ़ सफाई कर देना होगा। अगर आपके पास थिनर वगैरह नहीं है तो आप ना भी साफ़ सफाई करेंगे तब भी आपका जो आपका साउंड वाली प्रॉब्लम है 100% सॉल्व हो जाएगी। तो अभी भी इसका नंबर देख सकते हैं 2QC1 नंबर इसका नंबर है। और इसका 5120 जो नंबर पीछे लिखा हुआ था वो भी लिखा हुआ है। हमने कार्ड हमारा वही है, ठीक है। तो इसी जगह पर इसको मैं यहाँ पर फिक्स करता हूँ। इस डिटेल्स पर मैं आपको टेस्टिंग करके सिंपली दिखा रहा हूँ, ऑनली कुछ नहीं कर रहा हूँ। तो इसी जैक को हमको सिंपली इस प्रकार लगा रहा हूँ और इसके बाद इसका पावर कनेक्टर लगा रहा हूँ। तो ये जो जैक है जिससे सप्लाई जाएगी हमारे कार्ड पर, इसको भी मैं यहाँ पर फिक्स कर दूँगा। इसके बाद मैं टीवी सेट पर लगा कर आपको दिखाता हूँ। तो देख सकते हैं फ्रेंड कि जो हमारे 2 रिसीवर लगे हुए थे पहले, तो इसको हमने बंद कर दिया। इसकी जगह पर हमने यहाँ पर जो हमारा कार्ड था जिसको हमने रिपेयर किया था वो हमने यहाँ पर फिक्स कर दिया। इसके बाद देखिए हमारा ये रिसीवर चालू हो चुका है और यहाँ से हमने ऑडियो वीडियो लीड कनेक्ट करके रखा हुआ है। आप आवाज़ भी सुन सकते हैं, जो कि हमारा आवाज़ जो है प्रॉपरली आ चुका है। मैं इसको धीरे धीरे करके बढ़ा तो हाँ, ये देखिए थोड़ा सा क्लियर हो गया। और जैसे ही हम आवाज़ को बढ़ा रहे हैं घटा रहे हैं तो हमारा आवाज़ बढ़ रहा है। हमारा किसी प्रकार का इसमें दिक्कत नहीं है। तो इसी प्रकार से आईसी चेंज करने के बाद आपको जो प्रॉब्लम है 100% सॉल्व हो जाता है। अगर मेरी वीडियो आपको थोड़ी सी पसंद आई तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर रखें। इस प्रकार का लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो पर। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।